हल्दी, मुलेठी और सौंफ, तीनों चीज़ों को बराबर वज़न ले लें और ये आपके लिए एक बेहतरीन चीज़ तैयार है। आधी चम्मच इसकी खुराक है और चौथाई चम्मच भी आप ले सकते हैं अपने वज़न और ताकत के हिसाब से। ये खांसी के लिए एक बेहतरीन चीज़ है। इसको आप आधी चमची दूध के साथ ले लें। खुश्क खांसी हो, तर खांसी हो, बड़ा बेहतरीन फ़ायदा करती है, फ़ौरन फ़ायदा करती है। इसके अलावा भी इसके और बहुत सारे फ़ायदे हैं, करके देखें। बड़ा अच्छा नुस्खा है क़ानुन मुफ़रत हाज़ा का।